हाँ जी, सत श्री अकाल, की हाल चाल ने? आई होप यू ऑल आर फाइन। अज आप ट्रांजिट रिमांड करांगे। ट्रांजिट रिमांड की हुंदा है? ट्रांजिट का मतलब हुंदा है किसी बंदे या औरत नूं या किसी चीज़ नूं एक जगह तो दूसरी जगह लेके जाना, इहनूं कहिंदे ट्रांजिट। तो रिमांड इत्थे आपां वरतांगे पुलिस रिमांड लई, पुलिस कस्टडी लई। तो पुलिस जिहड़ा है, पुलिस जिहड़ी है किसी बंदे नूं अरैसट करन तों बाद उस जिथे उन्होंने अरैसट किया उस इलाका मैजिस्ट्रेट को, उस शहर के इलाका मैजिस्ट्रेट को या जुडिशल मैजिस्ट्रेट को पेश करूगी अरैसट करने तो बाद। और पेश करने तो बाद एप्लीकेशन दूगी या रिक्वेस्ट करूगी कि सानू इस बंदे की लोड़ है इन्वेस्टिगेशन दे विच, तो इनू पुलिस रिमांड दिता जाए। तो सानू पुलिस रिमांड चाहे तुसीं 2 दिन का दो या 4 दिन का दो, 5 दिन का दो, पुलिस ने देखना है किन्ने दिन उहदी लोड़ है। तो इलाका मैजिस्ट्रेट या जुडिशल मैजिस्ट्रेट जिहड़ा भी हैगा ਉਹ ਪੁਲਿਸ ਨੂੰ ਇਜਾਜ਼ਤ ਦੇ ਦੂਗਾ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਪੁਲਿਸ ਰਿਮਾਂਡ 'ਤੇ ਇਹਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਜਾ ਸਕਦੇ ਹੋ, ਔਰ ਉਹ ਔਰਡਰ ਇਸ਼ੂ ਕਰ ਦੂਗਾ ਕਿ ਇਹਨੂੰ ਪੁਲਿਸ ਰਿਮਾਂਡ 'ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਲੈ ਕੇ ਜਾ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਤਾਂ ਪੁਲਿਸ ਰਿਮਾਂਡ ਜਦੋਂ ਪੁਲਿਸ ਲੈ ਕੇ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਉਹ ਥਾਣੇ ਵਿੱਚ ਆਪਦੇ ਕੋਲ ਰੱਖਦੀ ਆ ਉਹਨੂੰ, ਔਰ ਉੱਥੇ ਉਹਦੀ ਇਨਵੈਸਟੀਗੇਸ਼ਨ ਵਿੱਚ ਉਹਨੂੰ ਪੁੱਛ ਪੜਤਾਲ ਕਰਦੀ ਹੈ। ਪੁੱਛ ਪੜਤਾਲ ਕਰਨ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜਦੋਂ ਪੁਲਿਸ ਰਿਮਾਂਡ ਪੂਰਾ ਹੋ ਗਿਆ ਦੁਬਾਰੇ ਫਿਰ ਇਲਾਕਾ ਮੈਜਿਸਟਰੇਟ ਕੋਲ ਵਿੱਚ ਪੇਸ਼ ਕੀਤਾ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਇਲਾਕਾ ਮੈਜਿਸਟਰੇਟ ਨੇ ਉੱਥੇ ਫਿਰ ਡਿਸਾਈਡ ਕਰਨਾ ਹੈ ਕਿ ਇਹਨੂੰ ਹੁਣ ਜੁਡੀਸ਼ੀਅਲ ਕਸਟਡੀ ਵਿੱਚ ਭੇਜਣਾ ਹੈ ਕਿ ਇਹਨੂੰ ਬੇਲ 'ਤੇ ਰਿਹਾਅ ਕਰਨਾ। ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ। ਤੋ ਇਹ ਅਲੱਗ ਗੱਲ ਸੀ, ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਿਰਫ ਇੱਕ ਡਿਫਾਈਨ ਕੀਤਾ ਕਿ ਰਿਮਾਂਡ ਕੀ ਹੈ। ਹੁਣ ਆਪਾਂ ਬੇਸਿਕਲੀ ਆਪਣੇ ਮੇਨ ਟੌਪਿਕ 'ਤੇ ਆਈਏ, ਟ੍ਰਾਂਜ਼ਿਟ ਰਿਮਾਂਡ। ਸੋ ਬੇਸਿਕਲੀ ਆਪਾਂ ਐਗਜ਼ਾਮਪਲ ਲੈ ਕੇ ਚੱਲਦੇ ਹਾਂ। ਫੋਰ ਐਗਜ਼ਾਮਪਲ, ਪੰਜਾਬ ਦਾ ਸ਼ਹਿਰ ਲੁਧਿਆਣਾ, ਲੁਧਿਆਣੇ ਦੇ ਕਿਸੇ ਇਲਾਕੇ ਵਿੱਚ ਬੰਦੇ ਨੇ ਕੋਈ ਫੋਰ ਐਗਜ਼ਾਮਪਲ ਮਰਡਰ ਕਰਤਾ, ਕੋਈ ਕਤਲ ਕਰਤਾ ਜਾਂ ਕੋਈ ਵੀ ਹੋਰ ਅਫੈਂਸ ਕਰਤਾ, ਔਰ ਕਤਲ ਕਰਨ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਉਹ ਬੰਦਾ ਫੋਰ ਐਗਜ਼ਾਮਪਲ ਮੱਧ ਪ੍ਰਦੇਸ਼ ਦੇ ਕਿਸੇ ਸ਼ਹਿਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾ ਕੇ ਲੁੱਕ ਕੇ ਬਹਿ ਗਿਆ, ਔਰ ਪੁਲਿਸ ਨੇ, ਲੁਧਿਆਣੇ ਦੀ ਪੁਲਿਸ ਨੇ, ਥਾਣੇ ਨੇ, ਥਾਣੇ ਐਸ ਐਚ ਓ ਨੇ ਉੱਥੇ ਲੁਧਿਆਣੇ ਦੇ ਥਾਣੇ ਵਿੱਚ ਐਫ ਆਈ ਆਰ ਰਜਿਸਟਰ ਕਰਤੀ ਉਸ ਬੰਦੇ ਦੇ ਖਿਲਾਫ। ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ। ਹੁਣ ਐਫ ਆਈ ਆਰ ਰਜਿਸਟਰ ਜਦੋਂ ਕਰਤੀ, ਐਫ ਆਈ ਆਰ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾ ਸਟੈਪ ਹੁੰਦਾ, ਉਹ ਦੁਆਰਾ ਇਨਵੈਸਟੀਗੇਸ਼ਨ ਕਰਨੀ ਹੈ। ਹੁਣ ਇਨਵੈਸਟੀਗੇਸ਼ਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਸ ਬੰਦੇ ਦੀ ਲੋੜ ਹੈ, ਉਸ ਬੰਦੇ ਦੀ ਹਾਜ਼ਰੀ ਦੀ ਬਹੁਤ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ ਉੱਥੇ ਥਾਣੇ ਵਿੱਚ। ਹੁਣ ਪੁਲਿਸ ਕੀ ਕਰੂ? ਐਸ ਐਚ ਓ ਉੱਥੋਂ ਇੱਕ ਟੀਮ ਬਣਾਊਗਾ ਪੁਲਿਸ ਦੀ। ਤੋ ਪੁਲਿਸ ਦੀ ਟੀਮ ਜਿਹੜੀ ਹੈ, ਜੇ ਬੰਦੇ ਨੇ ਕੋਗਨੀਜੇਬਲ ਅਫੈਂਸ ਕੀਤਾ ਤਾਂ ਜਿਹੜਾ ਲੁਧਿਆਣੇ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਇਲਾਕਾ ਮੈਜਿਸਟਰੇਟ ਹੈ ਜਾਂ ਜੁਡੀਸ਼ੀਅਲ ਮੈਜਿਸਟਰੇਟ ਹੈ ਉਹਦੀ ਇਜਾਜ਼ਤ ਲੈਣ ਦੀ ਲੋੜ ਨਹੀਂ, ਉਹਦੇ ਕੋਲੋਂ ਵਾਰੰਟ ਲੈਣ ਦੀ ਲੋੜ ਨਹੀਂ ਪੁਲਿਸ ਨੂੰ। ਜੇ ਸੀਰੀਅਸ ਅਫੈਂਸ ਹੈ, ਕੋਗਨੀਜੇਬਲ ਅਫੈਂਸ ਉਹ ਹੁੰਦਾ ਜਿਹੜਾ ਸੀਰੀਅਸ ਹੁੰਦੇ, ਮਰਡਰ ਹੋ ਗਿਆ, ਰੇਪ ਹੋ ਗਿਆ, ਸੀਰੀਅਸ ਅਫੈਂਸ ਹੈ, ਇਸ ਕੇਸ ਵਿੱਚ ਪੁਲਿਸ ਸਿੱਧੀ ਜਾ ਕੇ ਅਰੈਸਟ ਪਾ ਸਕਦੀ ਹੈ ਬਿਨਾਂ ਵਾਰੰਟ ਪੇਸ਼ ਕੀਤੇ, ਬਿਨਾਂ ਵਾਰੰਟ ਲਏ। ਵਾਰੰਟ ਕੀ ਹੈ? ਵਾਰੰਟ ਕੀ ਹੈ? ਜੱਜ ਵੱਲੋਂ ਜਾਂ ਮੈਜਿਸਟਰੇਟ ਵੱਲੋਂ ਇੱਕ ਇਜਾਜ਼ਤ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਪਰਮਿਸ਼ਨ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਪੁਲਿਸ ਨੂੰ, ਜਾਂ ਇੱਕ ਆਰਡਰ ਪਾਸ ਕੀਤਾ ਜਾਂਦਾ ਆਪਣੇ ਮੈਜਿਸਟਰੇਟ ਵੱਲੋਂ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਜਾ ਕੇ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਫੜ ਕੇ ਲੈ ਕੇ ਆਓ, ਮੇਰੇ ਸਾਹਮਣੇ ਪੇਸ਼ ਕਰੋ। ਤਾਂ ਜੇ ਸੀਰੀਅਸ ਅਫੈਂਸ ਹੈ, ਰੇਪ ਹੋ ਗਿਆ, ਮਰਡਰ ਹੋ ਗਿਆ, ਇਸ ਕੇਸ ਵਿੱਚ ਪੁਲਿਸ ਨੂੰ ਮੈਜਿਸਟਰੇਟ ਤੋਂ ਵਾਰੰਟ ਲੈ ਕੇ ਆਉਣ ਦੀ ਲੋੜ ਨਹੀਂ, ਵਿਦਆਊਟ ਵਾਰੰਟ ਉਹ ਪੁਲਿਸ ਫੜ ਸਕਦੀ ਹੈ। ਅਤੇ ਜੇ ਨੋਨ ਕੋਗਨੀਜੇਬਲ ਅਫੈਂਸ ਹੈ, ਬਹੁਤ ਹੀ ਘੱਟ ਸੀਰੀਅਸ ਅਫੈਂਸ, ਇਹਦੇ ਇਸ ਕੇਸ ਵਿੱਚ ਵਾਰੰਟ ਲੈ ਕੇ ਆਉਣਾ ਪਊਗਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਜੇ ਬਿਨਾਂ ਵਾਰੰਟ ਤੋਂ ਤੁਸੀਂ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਫੜਨ ਵਗੇ ਤਾਂ ਬੰਦਾ ਪੁੱਛ ਸਕਦਾ ਕਿ ਵਾਰੰਟ ਕਿੱਥੇ, ਬਿਨਾਂ ਵਾਰੰਟ ਤੋਂ ਤੁਸੀਂ ਮੈਨੂੰ ਕਿਵੇਂ ਫੜ ਸਕਦੇ ਹੋ? ਜੇ ਬੜਾ ਨੋਨ ਸੀਰੀਅਸ ਕੇਸ ਹੈ, ਜ਼ਿਆਦਾ ਇੰਨਾ ਸੀਰੀਅਸ ਕੇਸ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਸਜ਼ਾ ਬਹੁਤ ਘੱਟ ਹੈ। ਪਰ ਓਬਵੀਅਸਲੀ ਟ੍ਰਾਂਜ਼ਿਟ ਰਿਮਾਂਡ ਕੋਗਨੀਜੇਬਲ ਕੇਸਾਂ ਵਿੱਚ ਹੀ ਮੰਗਿਆ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਟ੍ਰਾਂਜ਼ਿਟ ਰਿਮਾਂਡ ਜਿਹੜਾ ਸ਼ਬਦ ਹੈ, ਸੀਰੀਅਸ ਅਫੈਂਸਾਂ ਵਿੱਚ ਹੀ ਇਹ ਯੂਜ਼ ਕੀਤਾ ਜਾਂਦਾ। ਦੇਖੋ, ਬੰਦਾ ਲੁਧਿਆਣੇ ਦਾ ਸੀ, ਉੱਥੇ ਮਰਡਰ ਕਰਕੇ ਉਹ ਮੱਧ ਪ੍ਰਦੇਸ਼ ਦੇ ਕਿਸੇ ਸ਼ਹਿਰ ਵਿੱਚ ਜਾ ਕੇ ਲੁਕਿਆ ਬੈਠਾ। ਲੁਧਿਆਣੇ ਦੀ ਪੁਲਿਸ ਨੇ ਐਫ ਆਈ ਆਰ ਰਜਿਸਟਰ ਕਰ ਲਈ। ਐਫ ਆਈ ਆਰ ਰਜਿਸਟਰ ਕਰਨ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਹੁਣ ਉੱਥੇ ਕਤਲ ਹੋਇਆ, ਕਤਲ ਕੀ ਹੈ? ਸੀਰੀਅਸ ਅਫੈਂਸ ਹੈ, ਕੋਗਨੀਜੇਬਲ ਅਫੈਂਸ ਹੈ, ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਵਾਰੰਟ ਲੈ ਕੇ ਆਉਣ ਦੀ ਲੋੜ ਨਹੀਂ ਪੁਲਿਸ ਨੂੰ, ਇਲਾਕਾ ਮੈਜਿਸਟਰੇਟ ਤੋਂ। ਪੁਲਿਸ ਉੱਥੇ ਟੀਮ ਬਣਾਊਗੀ, ਐਸ ਐਚ ਓ ਇੱਕ ਟੀਮ ਬਣਾਊਗਾ, ਪੁਲਿਸ ਦੀ ਟੀਮ ਉਹ ਸਿੱਧੀ ਜਾਊਗੀ ਮੱਧ ਪ੍ਰਦੇਸ਼ ਦੇ ਉਸ ਸ਼ਹਿਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿੱਥੇ ਬੰਦਾ ਲੁਕਿਆ ਹੋਇਆ। ਹੁਣ ਉੱਥੇ ਪਹੁੰਚਣ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਮੱਧ ਪ੍ਰਦੇਸ਼ ਦੀ ਪੁਲਿਸ ਨਾਲ ਕੰਟੈਕਟ ਕਰੂਗੀ, ਉਸ ਮੱਧ ਪ੍ਰਦੇਸ਼ ਦੇ ਜਿਹੜਾ ਸ਼ਹਿਰ ਹੈ ਉੱਥੋਂ ਦੀ ਪੁਲਿਸ ਨਾਲ, ਐਸ ਐਚ ਓ ਨਾਲ ਜਾਂ ਐਸ ਪੀ ਨਾਲ ਜਾਂ ਐਗਜ਼ੀਕਿਊਟਿਵ ਮੈਜਿਸਟਰੇਟ ਨਾਲ ਕੰਟੈਕਟ ਕਰੂਗੀ ਕਿ ਅਸੀਂ ਆਹ ਬੰਦਾ ਫੜਨ ਆਏ ਹਾਂ, ਅਸੀਂ ਲੁਧਿਆਣੇ ਤੋਂ ਆਏ ਹਾਂ, ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ, ਅਤੇ ਇਹ ਬੰਦਾ ਤੁਹਾਡੇ ਸ਼ਹਿਰ ਵਿੱਚ ਲੁਕਿਆ ਹੋਇਆ, ਫਲਾਣੀ ਥਾਂ 'ਤੇ ਲੁਕਿਆ ਹੋਇਆ, ਸਾਨੂੰ ਗੁਪਤ ਸੂਚਨਾ ਮਿਲੀ ਹੈ। ਤਾਂ ਉੱਥੋਂ ਮੱਧ ਪ੍ਰਦੇਸ਼ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਟੀਮ ਹੈ ਪੁਲਿਸ ਦੀ, ਉਹ ਵੀ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਸਹਾਇਤਾ ਕਰੂਗੀ, ਉਹ ਨਾਲ ਲੱਗਜੂ ਇਹਨਾਂ ਦੇ, ਉਹ ਦੋਨੇ ਜਾ ਕੇ ਸਾਂਝਾ ਆਪਰੇਸ਼ਨ ਕਰਨਗੇ, ਉਹ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਉੱਥੇ ਫੜ ਲੈਣਗੇ। ਠੀਕ ਹੈ, ਇਹ ਤਾਂ ਹੈਗਾ ਨਿਯਮ, ਇਹ ਤਾਂ ਕਾਨੂੰਨ ਕਹਿੰਦਾ। ਪਰ ਜੇ ਲੁਧਿਆਣੇ ਦੀ ਪੁਲਿਸ ਨੂੰ ਲੱਗਿਆ ਕਿ ਉਹ ਬੰਦਾ ਉੱਥੋਂ ਵੀ ਭੱਜ ਜੂਗਾ, ਉਹ ਉੱਥੋਂ ਵੀ ਬਹੁਤ ਛੇਤੀ ਨਿਕਲਣ ਵਾਲਾ ਹੈ, ਔਰ ਜਿੰਨੇ ਟਾਈਮ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਮੱਧ ਪ੍ਰਦੇਸ਼ ਦੀ ਪੁਲਿਸ ਨਾਲ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਾਂਗੇ, ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਸਹਾਇਤਾ ਲਵਾਂਗੇ ਜਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸੂਚਨਾ ਦੇਵਾਂਗੇ, ਉਹ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਉਹ ਭੱਜਣਾ, ਉਹ ਕਿਸੇ ਹੋਰ ਸਟੇਟ ਵਿੱਚ ਜਾਂ ਆਊਟ ਆਫ ਕੰਟਰੀ ਚਲਾਊ, ਤਾਂ ਬੈਟਰ ਕਿ ਪਹਿਲਾਂ ਉਹਨੂੰ ਫੜ ਲਈਏ। ਤਾਂ ਬਿਨਾਂ ਉਸ ਮੱਧ ਪ੍ਰਦੇਸ਼ ਦੀ ਪੁਲਿਸ ਦੀ ਹੈਲਪ ਲਏ ਬਿਨਾਂ ਵੀ ਜਿਹੜੀ ਪੰਜਾਬ ਪੁਲਿਸ ਹੈ ਉਹ ਸਿੱਧਾ ਜਾ ਕੇ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਉੱਥੋਂ ਅਰੈਸਟ ਕਰ ਸਕਦੀ ਹੈ। ਲੇਕਿਨ ਉਦੋਂ ਜੇ ਉਹਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਕਿ ਉਹ ਬੰਦਾ ਭੱਜਣ ਵਾਲਾ ਹੈ, ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਮੱਧ ਪ੍ਰਦੇਸ਼ ਦੀ ਪੁਲਿਸ ਨਾਲ ਰਾਬਤਾ ਕਾਇਮ ਕਰਕੇ ਉੱਥੇ ਉਹ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਫੜ ਲੈਣਗੇ। ਹੁਣ ਜਦੋਂ ਬੰਦਾ ਫੜ ਲਿਆ, ਹੁਣ ਕੀ ਕੀਤਾ ਜਾਊਗਾ? ਇੱਕ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸਾਂ, ਆਪਣਾ ਸੰਵਿਧਾਨ ਦਾ ਆਰਟੀਕਲ 22 ਹੈ,
तो कहता है कि जो भी बंदे अरैसट किया जाता है पुलिस वालों, अरैसट करने तो बाद 24 घंटे के अंदर अंदर जज सामने पेश करना, मैजिस्ट्रेट सामने पेश करना, ठीक है। तो क्रिमिनल कोर्ट जी भी नेड़ली क्रिमिनल कोर्ट है उत्थों की जिते उन्होंने अरैसट पाया, बंदे की अरैसट पाई है पुलिस ने, उत्थों की नेड़ली जी क्रिमिनल कोर्ट है जुडिशल मैजिस्ट्रेट है या इलाका मैजिस्ट्रेट उन्होंने पेश करो, क्योंकि यह सुनिश्चित किया जाता जुडिशरी वालों कि उस बंदे अक्यूज पुलिस धक्का तो नहीं कर रही, कि मार कुटाई तो नहीं कर रही, कि टॉर्चर तो नहीं कर रही, वो बंदा हैगा भी है इन्हें कस्टडी में। तो जुडिशरी जुडिशरी पूरी निगाह रखती है एग्जीक्यूटिव से, पुलिस ए नहीं है भी आप उधरी हो जूगी, बंदा अरैसट पाया कल पुलिस पता नहीं किन्ने दिन आपके को रख ले, 3 महीने रख ले, 2 महीने रख ले, तो बंदे का कोई पता ही नहीं, तो पता होना चाहिए बंदा कितने है। तो जुडिशरी पूरी निगाह रखती है, तो मैजिस्ट्रेट को जज को पता होना चाहिए कि बंदे बंदे का हाल चाल की है। तो 24 घंटे ये आर्टिकल 21 भी है, राइट टू लाइफ, जिंदगी जीने का अधिकार, जिंदगी जीने के अधिकार में राइट टू फ्रीली मूव, राइट टू फ्रीडम भी आ गया, आर्टिकल 19 भी है राइट टू फ्रीडम, और आर्टिकल 21 भी आ गया है। तो हरेक बंदे स्वतंत्र रहने का पूरा अधिकार है। कौन चाहता कि मैंने कोई अरैसट पाए, कोई चाहता कि आपको कोई अरैसट करे, आप 1 मिनट भी जेल नहीं रह सकते, 1 मिनट भी पुलिस की कस्टडी नहीं रह सकते, तो बंदे फड़न जा रहे हो, तो जो बंदे फड़े है तो 24 घंटे के अंदर अंदर मैजिस्ट्रेट सामने पेश करो, फिर मैजिस्ट्रेट ने डिसाइड करना है कि पुलिस उन्होंने आपके को रखूगी या उन्होंने फ्री करना है या उन्होंने बेलती रहा करना, ठीक है जी। एक गल समझ आई हुण गल है, और सीआरपीसी सैक्शन 57 भी यही गल कही हुई है कि बंदे ने जो अरैसट पा लिया पुलिस ने तो 24 घंटे के अंदर नेड़ले इलाका मैजिस्ट्रेट को पेश करना ही करना है। हुण इलाका मैजिस्ट्रेट ने यह डिसाइड करना है कि पुलिस रिमांड तेनों भेजना है या उन्हों बेल से रिहा करना या उन्होंने जुडिशल कस्टडी में भेजना, यह मैजिस्ट्रेट ने डिसाइड करना है। पुलिस को एक बार 24 घंटे के अंदर अंदर अरैसट तो 24 घंटे के अंदर अंदर बंदे अरैसट पा के उन्होंने पेश करना लाजमी है। हुण आप करते हैं मेन गल ट्रांजिट रिमांड वाली जी आप गल कर रहे थे, हुण लुधियाने की पुलिस ने फड़ लिया वो बंदा उस शहर विचों, मध्य प्रदेश की पुलिस नाल लग के लुधियाने की पुलिस ने बंदे की अरैसट पा ली, वो लुकया हुआ सीगा किसी शहर में। हुण जिहड़ा मध्य प्रदेश है जो स्टेट है जिस शहर में उसकी अरैसट पाई है उत्थों का जिहड़ा इलाका मैजिस्ट्रेट है या जुडिशल मैजिस्ट्रेट है फर्स्ट क्लास हो गया या जो भी है जिसे कोई पावर है इलाका मैजिस्ट्रेट उत्थे उन्हें पेश किया जाऊगा, उत्थे जाके लुधियाने की पुलिस रिक्वेस्ट करूगी जज साहब नूं कि जज साहब सानू इहदा ट्रांजिट रिमांड दे दो क्योंकि असीं इहनूं फड़ के इत्थों लुधियाने उत्थे लैके जाना है, उत्थे इनवैसटीगेशन चल रही है उत्थे इहनूं लैके जाना है, और इनवैसटीगेशन विच इहतों असीं पुछ पड़ताल करनी है इहदी जिहड़ी हाजरी की लोड़ है इसलिए इहनूं फड़िया है ते तुसीं प्लीज़ इहनूं ट्रांजिट रिमांड ते भेज दो। हुण जिहड़ा मध्य प्रदेश का जिहड़ा मैजिस्ट्रेट है इलाका मैजिस्ट्रेट है वह कहूगा लियाओ जी डायरियां डूरियां लियाओ जो तुसीं दस्तावेज लैके आओ लियाओ, इतों फिर पंजाब पुलिस की करूगी लुधियाने की पुलिस सारिया डायरियां डूरियां नाल लैके जाऊगी ओबियसली और वो पेश कर दूगी। हुण डायरियां जे पंजाबी विच लिखिया हुई ने जो भी उतारा किया हो तो बैटर है कि उन्होंने ट्रांसलेट कर लिया जाए क्योंकि मध्य प्रदेश का जिहड़ा जज है या मैजिस्ट्रेट उन्होंने पंजाबी शायद ना आती हो तो उन्होंने ट्रांसलेट इंग्लिश में या किसी भी होर लैंगुएज में ट्रांसलेट करके पंजाब पुलिस की जिम्मेवारी है, ठीक है। तो ट्रांसलेट करके उन्होंने दिता जाए जे उन्होंने पंजाबी समझ आती है तो वैल एंड गुड नहीं तो ट्रांसलेट करके उन्होंने दिता जाए। डायरिया पढ़ के सारा दस्तावेज पढ़ के जे इलाका मैजिस्ट्रेट मध्य प्रदेश उस शहर के इलाका मैजिस्ट्रेट को लगता है कि वाकई इस अक्यूज की जी अरैसट पाई है इस लुधियाना पुलिस ने उत्थे उसकी लोड़ है लुधियाना जिते FIR हुई है तो वह ट्रांजिट रिमांड का ऑर्डर इशू कर दूगा। तो ऑर्डर इशू करने बाद या ऑर्डर इशू करने के समय वो लुधियाने पुलिस को इलाका मैजिस्ट्रेट लुधियाना की पुलिस को पूछूगा कि तुम इस किन्ने समय तक लुधियाने पहुँचा सकते हो कि समा लगेगा, तो लुधियाना पुलिस दस दू कि हाँ जी 24 घंटे वैसे तो 24 घंटे पेश करना होंगे है ना, ओबियसली ट्रांजिट रिमांड क्यों मंगया, ओबियसली ट्रांजिट रिमांड ता मंगया गया उत्थों क्योंकि लुधियाने की पुलिस उत्थों बंदे चक के लुधियाने तक 24 घंटे पेश नहीं कर सकती, आर्टिकल 22 और 57 की जी है उलंघना हो जूगी जो 24 घंटे तो 1 मिनट भी वह टप गया क्योंकि फिर वह बंदे का राइट बन गया फ्री होने का वो रिट पा सकता, ओबियसली ट्रांजिट रिमांड ता ही मंगया जाता ना क्योंकि 24 घंटे बंदा पेश नहीं किया जा सकता क्योंकि लुधियाना कितने है मध्य प्रदेश का वो शहर कितने है और पुलिस को रिसोर्स नहीं होंगे कि बाई एयर जाए या एरोप्लेन राही बंदा जाए, हाँ वो बहुत खास बड़ा बोल जाए मैं फिर जरूर है नहीं तो ट्रेन थ्रू जाना होंगे पुलिस वाले को रिसोर्स नहीं होंगे पैसे नहीं होंगे तो वो पुलिस वाले ट्रेन थ्रू लेके आऊगी। हूँ जो ट्रेन स्लो जाऊगी ओबियसली 48 घंटे भी हो सकते 30 घंटे भी हो सकते 24 घंटे के अंदर पेश करना ता ही ट्रांजिट मंगया जाता है, ठीक है। समझा कि तुम ट्रांजिट रिमांड का क्यों लोड़ पी क्योंकि 24 घंटे के अंदर पेश नहीं किया जा सकता, तो जो ट्रांजिट रिमांड लेना है तो जज पूछूगा कि कितना टाइम लगेगा, पुलिस दस दू भी इन्ना टाइम लगेगा, तो जज डायरेक्शन दूगा कि तुम पेश कर सकते हो कोई एड्डी गल नहीं, उस दुबारे इतने ही इन दुबारे लेके आना क्योंकि इतने भी वो लड़ है
जे वो बंदे दी उत्थे भी केस पिया है, जे उत्थे कोई केस नहीं पिया होया तो ऑब्वियसली वो लेके जा सकते, फिर वापस इधर लेके आने की लोड़ नहीं है। तो ट्रांजिट रिमांड इशू कर दूंगा, यह ट्रांजिट रिमांड लैके लुधियाने की पुलिस उस बंदे नू नाल लै जूगी, नाल लैके लुधियाने पहुंचा के लुधियाने के इलाका मजिस्ट्रेट को पेश करूगी, ठीक है जी, सीधा थाने में लेके जाऊगी, लुधियाने के इलाका मजिस्ट्रेट को पेश करूगी और उत्थे आके कहूगी कि असीं इहनू ट्रांजिट रिमांड ते लैके आए जज साहब, हुण सानूं इहदी पुलिस कस्टडी दे दो। हुण लुधियाना जिहड़ा मजिस्ट्रेट है, इलाका मजिस्ट्रेट है, वह देखूगा कि पुलिस कस्टडी की लोड़ हैगी है कि वाकई इस बंदे ने मर्डर किया या जो भी ये पर दोष लगे ने कि यही है बंदा, यदि लोड़ हैगी पुलिस इन्वेस्टिगेशन। लुधियाना का इलाका मजिस्ट्रेट हूँ ऑर्डर पास करूगा पुलिस रिमांड का, वो बाउंड नहीं है पुलिस रिमांड का उस ऑर्डर पास कर ही दे, मर्जी है, वह बेलते भी रिहा कर सकता है जो लगा भी ज्यादा संघीन जुर्म नहीं है, यह तो पुलिस कहती है भी मर्डर किया, यह तो हम जज ने देखना सारा पुलिस डायरी पढ़ के कि वाकई ये झूठा केस है या सच्चा केस है। हूँ मैजिस्ट्रेट का कोई बाउंड नहीं है ना पुलिस के उस गलबात, मैजिस्ट्रेट का अपना दिमाग वरतूगा। हूँ मैजिस्ट्रेट उत्थे तीन ऑर्डर पास करता, जो पुलिस रिमांड से भेज सद जिम्मे पुलिस कहती है, जो बेलते रिहा कर सकता है श्योरिटी पा के या शर्त ला के, या जुडिशियल कस्टडी में भेज सकता है। ज्यादातर ये केसों में जो ट्रांजिट रिमांड से पुलिस लेके आई है तो पुलिस कस्टडी में मैजिस्ट्रेट या इलाका मजिस्ट्रेट उन्होंने भेज दूगा, और पुलिस कस्टडी भावें 5 दिनों की हो 6 दिनों की हो, मैक्सीम कितने दिनों की होंगी पुलिस कस्टडी, 15 दिनों की, 15 दिनों के ही पुलिस को वापस करना पैना उस मैजिस्ट्रेट को उस बंदे को, क्योंकि 15 दिन मैक्सीम है पुलिस कस्टडी का। तो फॉर एग्जाम्पल 6 दिनों की पुलिस कस्टडी वास्ते इलाका मैजिस्ट्रेट ने पुलिस को कहता कि तुम 6 दिनों वास्ते अपने थाने में लैके जा सको, हूँ पुलिस उन्होंने थाने में लै जूगी, उत्थे 6 दिन उसकी इन्वेस्टिगेशन करूगी, और ध्यान रखियो 6 दिनों के कुटमार नहीं करनी, टॉर्चर नहीं करना, यह इलीगल है टोटल, क्योंकि फिर पुलिस वाला सस्पेंड हो सकते ना, वो जो उन्हें अगर रिट पाती जो उन्हें कंप्लेट करती हायर अथॉरिटीज को अक्यूज ने, तो कोई कुटमार नहीं, कोई टॉर्चर नहीं, ठीक है जी। तो 6 दिनों के जो भी इन्वेस्टिगेशन करनी कर सकते हैं, पुछ पड़ताल कर 6 दिनों बाद दुबारे फिर पेश करना इलाका मजिस्ट्रेट को लुधियाने की, इलाका मजिस्ट्रेट फिर उस देखूगा कि उन्होंने हम जुडिशियल कस्टडी से भेजना कि उन्होंने बेलते रिहा करना। तो यह ट्रांजिट रिमांड, आई थिंक थोड़ा सबू समझ आ गया होना, बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक से ट्रांजिट रिमांड। तो सत श्री अकाल, थैंक यू।